सुनो, हाँ मुझे एक बात बताओ, पूछो। आपको मैं कैसी लगती हूँ? मेरा नेचर कैसा लगता है? मुझे मुझे तुम्हारा नेचर बहुत अच्छा लगता है। तुम भी तो उस भगवान का दिया हुआ वरदान हो। मैं तो कहता हूँ मेरे लिए तुम ही भगवान हो। भगवान? हाँ, वो कैसे? क्योंकि मेरी तो भगवान भी नहीं सुनता और सुनती तुम भी नहीं हो।